माँ, दरवाजा खोलो। अरे ये क्या है और किसने यहाँ रखा है? कोई देख तो नहीं रहा है। चलो इसको बैठकर खाती हूँ। ओहो, ये तो बहुत स्वादिष्ट है। अरे ये तो खाने में बहुत मजेदार है और बहुत टेस्टी है। जल्दी से जाती हूँ और पास वाले अंकल जी की दुकान से ले आती हूँ। अंकल जी, ये खत्म हो गया है, एक और दे दीजिए। अरे पागल लड़की तो फिर आ गई यहाँ। अंकल एक और दे दीजिए, बस चली जाऊंगी। अब तुमको कुछ नहीं मिलेगा और दिमाग मत खाओ, चली जाओ यहाँ से। एक पैकेट दे दीजिए। मैंने बोला ना, मुझे परेशान मत बहुत तेज भूख लगी है, एक ही दे दीजिए अंकल जी। आखिर कितना खाती हो तुम? मैं लॉलीपॉप लेकर जा रही हूँ। हे भगवान, ये लड़की पागल है क्या? रही हूँ अंकल, अब नहीं आऊंगी। ये लड़की सच में पागल है। मेरा तो चुना लगा।